पहुँचे हैं मेरे भाई और भेड़ों वाली मंडी पे मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह। आज आपको भेड़ों की अपडेट मेरे भाई आपको कुछ आपको देते हैं। आज किस तरह की भेड़ें मंडी पे आई हुई हैं और रेट वगैरह भी पूछेंगे। देखिए मेरे भाई काफ़ी दोस्त कह रहे थे ना यार इससे भाई धोखे फ्रॉड बहुत होते हैं। मेरे भाई बिल्कुल होते हैं, मैं मानता हूँ इस बात को, लेकिन अगले कैमरे से वीडियो बनाने का मकसद ये होता है आप धोखे फ्रॉड से बच सकते हैं। और क्योंकि हमारी भी वीडियो आपके सामने आ जाती है और अगर आप वीडियो में कॉल पे हमें देखना चाहते हैं वीडियो कॉल पे भी आप देख सकते हैं। आप चीज़ जहाँ से भी लेना मेरे भाई ज़्यादा बेहतरी होता है खुद जाके ना आप देख के आप लिया करो, लेकिन आपको फ़ायदा हो सकता है। अगर आप कार्गो लेना चाहते हैं मेरे भाई आप पहले जानवर वीडियो कॉल पे देखा करो, फिर आप उसको पैसे लगवाया करो। काफ़ी दोस्त ऐसे हैं जो आपको ना रेट बहुत ही कम बता देते हैं, आप उनको फ़ौरन पैसे लगवा देते हैं, उनके पास चीज़ नहीं होती, फिर आपको धोखा मिल जाता है, आपके साथ फ्रॉड हो जाता है मेरे भाई। फिर आप गिले शिकवे करते हैं, लेकिन ख़रीदने से पहले आप थोड़ा तसल्ली किया करें ताकि आप धोखे फ्रॉड से बच सकें, एक आप अच्छी चीज़ यहाँ से ख़रीद सकें मेरे भाई। ये डेरा गाजी खां की मंडी पे मौजूद हूँ। आज दिन जो ना हफ्ते का दिन है, डेरा गाजी खां की भेड़ों वाली मंडी पे मौजूद हूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी अच्छी नस्ली भेड़ें अल्हम्दुलिल्लाह डेरा गाजी खां की मंडी में आई हुई हैं। आज इस मंडी की पूरी अपडेट मेरे भाई आपको बताता हूँ, पूरी मंडी की लोकेशन भी बताऊँगा, ये मंडी कहाँ पे लगते हैं और ज़्यादा कौन सी मंडी में जानवर होते हैं। अभी रेट महंगे हैं या सस्ते हैं, देखिए मेरे भैया अभी जो रेट चल रहे हैं ना वो 2024 की कुर्बानी के लिए सीज़न का चल रहा है, मुंदरे या बकरे चल रहे हैं। अभी जो इनका रेट है ना बहुत ही डाउन हो गया है, क्योंकि जो फ़ायदा करना चाहता है, जो फार्मिंग करना चाहता है ना, वो उनके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है अभी ख़रीदारी करें। अभी ख़रीदारी करने का ये फ़ायदा होगा, अभी आपको रेट आपको मुनासिब मिलेगा। जो दोस्त फार्मिंग करना चाहता है ना मेरे भी अभी से ख़रीदारी करें, इंशाल्लाह आपको रेट बहुत मुनासिब मिलेंगे। बाकी इस मंडी की पूरी लोकेशन, पूरी अपडेट, पूरी मालूमात आपको देता हूँ। जानवर नस्ली हैं, बिल्कुल बच्चों वाली भेड़ में आई हुई हैं। आज बच्चों वाली भेड़ में आपको दिखाऊंगा, गब्बन तैयार भेड़ में आपको दिखाऊंगा। इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में आपका दिल खुश होगा। अगर मेरे मुंद्रा को फार्म पे आना चाहते हैं, मेरे मुंद्रा को फार्म पे आए, इंशाल्लाह आपको इज़्ज़त मिलेगी। काफ़ी दोस्त मैंने ये नहीं देखा यार, मैंने अपनी सोच में मैंने कभी मैं अपने भाइयों को कभी खाली नहीं भेजा। जो मेरे भाई लोग आते हैं 10 घंटे का सफ़र करके, 12 घंटे का सफ़र करके ना, मैं उनको खाली नहीं भेजा, क्योंकि जो उनकी रेंज होती है उनके रेंज के मुताबिक मैं उनको जानवर दे देता हूँ। बाकी मैं आपको पूरी मंडी की आपको अपडेट आपको बैक कैमरे से इंशाल्लाह आपको बताता हूँ। बैक कैमरे से मेरे भाई मैं ना आपको मंडी का आपको विजिट कराता हूँ मेरे भाई, और एक से बढ़ कर इंशाल्लाह मैं आपको जानवर आपको दिखाऊंगा। मैं यहाँ पे ना आपको लाटे भी आपको दिखाऊंगा, एक एक करके, दो दो करके भी मैं मेरे भी आपको जानवर दिखाऊंगा, ताकि आपको सही तरह से इस मंडी की रूटीन की भी पता चल सके, आपको एक के बाद भी आपको तफसीलन आपको समझा सकूँ। अगर मेरे भाई आप पहली बार गोट फार्मिंग करना चाहते हैं ना, आपके लिए सबसे ज़बरदस्त बेस्ट है आप भेड़ों की गोट फार्मिंग कर रहे हैं। भेड़ों की गोट फार्मिंग में मेरे भी आपको बहुत फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि ये अगर आप मुंद्रा का सीज़न लगाते हैं ना, हर साल में कुर्बानी का सीज़न लगाते हैं, आप ऐसा क्या करें एक बार भेड़ खरीदें, यही भेड़ आपके पास होकर बच्चे दे, आपको ज़्यादा फ़ायदा होना है। जो ज़्यादा फ़ायदा ऐसे ही होता है। जो ओवर पाकिस्तानी भाई मेरे बैठे हुए हैं उनको गुजारिश करता हूँ मेरे भाई आप एक बार गोट फार्मिंग करें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। ये नहीं होगा मेरे भाई आप लाखों से आपने गोट फार्मिंग करना, आप मेरे भाई हज़ारों में गोट फार्मिंग कर रहे हैं, इंशाल्लाह आपको इसमें फ़ायदा मिलता है, क्योंकि सुन्नत वाला काम है, बरकत वाला काम है। सबसे पहले मैं आपको ना ये नकोड़ा वाली आपको तोता शेप डी शेप में अल्हम्दुलिल्लाह आपको भेड़ आपको दिखा रहा हूँ। भेड़ें आपको एक से बढ़कर एक आपको दिखाऊंगा, रेट पूरी तफसीर पूरी मालूमात आपको मालिक से पूछ के इंशाल्लाह आपको बताऊंगा, ताकि मालिक से पूछूंगा तो आपको इंशाल्लाह पूरी रूटीन का आपको सही तरह से कंफर्म होगा, मंडी की भी रूटीन का आपको पता चल सकेगा। बाकी इसकी भी भाई से आपको रूटीन बात पूछते हैं और मालूम से कीमत लेते हैं। आप ना इनका नकोड़ा देखें मेरे डी शेप में माशाल्लाह नकोड़ा आ रहा है और अच्छी क्वालिटी में माशाल्लाह ये जानवर आ रहा है। ये जानवर जिस दोस्त को चाहिए पसंद आता है ना, आप रब्ता करें, इंशाल्लाह ये जानवर आपको मिल जाएगा। बाकी इसका भाई से रेट वगैरह भी लेते हैं, कीमत पूछते हैं कि क्या डिमांड करते हैं, कितने सुबह में गब्बा ने खा लिया है, बाकी पूरी मालूमात इंशाल्लाह भाई से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम भैया। भैया ये बताएं सबसे पहले ये मंडी कहाँ की है, डेरा गाजी कहाँ की है, ज़्यादा कौन सी मंडी पे जानवर होता है? अच्छा, यहाँ पे कब कौन कौन से दिन मंडी लगती है? हफ्ते ज़्यादा दिन माल होता है, बहुत ज़्यादा होता है, बहुत वाले दिन ज़्यादा होता है। अच्छा देखिए मेरे भाई आपके सामने भाई कहते हैं बहुत वाले दिन ज़्यादा माल होता है, क्योंकि इनसे पूछूंगा तो आगे आपको अपडेट देंगे ना, तभी आपको पता चलेगा। अच्छा भैया इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं कि नहीं? 33,000 फाइनल कितने की है? 28,000 देखे माशाल्लाह आपको सामने नकोड़े वाली भेड़ आपको 28,000 की मिलेगी। नकोड़ा देखे माशाल्लाह नस्ली भेड़ अल्हम्दुलिल्लाह आपको मिलेगा। कब्बा ने खा लिया है? कितने महीने के? 3 महीने के। कितने सुबह में?
पहले सुबह में 3 महीने की गब्बन है माशाल्लाह आपके सामने है। और ये जिस दोस्त को चाहिए ना, मेरा दोस्त मेरा भाई मुझसे रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको ये भेड़ मिलेगी। बाकी आपको और भी माशाल्लाह आपको भेड़ें आपको दिखाता हूँ, और भी मेरे भी मैं आपको ना तैयार भेड़ अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। आप ये भी मेरे इंशाल्लाह भेड़ आप मेरे भी आपने चेक करनी होगी। और देखिए मेरे भाई इनके होते हैं, मैं आपको बताऊँ, और मुँह से अभी 4 दांत है, ठीक हो गया। लेकिन इनके ये होता है, मैं आपको बता दूँ, जो फ़ायदा उठाना चाहते हैं ना, भेड़ें नॉर्मल रखता है, लेकिन नस्ल जो ब्रीडर उसमें छोड़ते हैं और छोड़ना होता है ना, वो प्योर ओरिजिनल क्वालिटी में छोड़ना होता है। अगर ब्रीडर आप अच्छा छोड़ेंगे, भेड़ें नॉर्मल रखेंगे, उसमें आपको फ़ायदा होना है। ज़्यादा खर्चा क्यों करते हैं मेरे भाई? अगर फ़ायदा उठाना है खुद फ़ायदा उठाएं। भेड़ें नॉर्मल मुंद्रा उसमें हैवी क्वालिटी का आपके पास होकर बच्चे देंगे ना, फिर आपको फ़ायदा मिलेगा मेरे भाई। बाकी आपको इनकी कीमत पूछ के इंशाल्लाह बताता हूँ। और भाई लोग के क्या कीमत करते हैं भाई, क्या कीमत करें इनकी? 70 मांग रहे हैं। फाइनल कितने के? 60,000। और उम्र क्या है इनकी, कितने सुबह में? ये दूसरे सुबह में 4 दांत है, मुंह से 4 दांत, दूसरे सुबह में माशाल्लाह आपके सामने। और ये अमाना दिखाएं, अमाना भी मेरे भी आपको दिखाता हूँ। आप ये भी इसका नंद भी माशाल्लाह देखें, दूसरे सुबह मुंह से 4 दांत, भेड़ भी माशाल्लाह और अच्छी क्वालिटी में है। लेकिन थोड़ा रेट भाई ज़्यादा कर रहे हैं मेरे भी। मैं आपको मस्जिद भी इंशाल्लाह आपको और भी भेड़ें दिखाता हूँ। और मस्जिद में मेरे भी मैं आपको ना लाटिंग के हिसाब से मेरे भी आपको दिखाने लगा हूँ। आप ये भी माशाल्लाह लाटिंग के हिसाब से मेरे भी आपने चेक करनी होगी। लाटिंग के हिसाब से भी आपको पता चल सकेगा मेरे भी। आप ना नॉर्मल भेड़ के बार बार आपको रिक्वेस्ट करता हूँ, देखो मेरे भाई आपको फ़ायदे के लिए वीडियो बना के दिखेगा, तो आपको फ़ायदे के लिए की बात करता हूँ मेरे भाई, क्योंकि ये मेरे जानवर तो नहीं है मेरे भाई। आपको अपडेट देते देखिए, आप उसी से रब्ता करेंगे जिसको पूरी मालूमात का पता है, मालूमात आपको देता है, पूरी रूटीन आपको बताता है, आपके मकसद के लिए बात करता है, फ़ायदे के लिए बात करता है। आप उसी से रब्ता किया करें मेरे भाई। अगर जो मंडी की पूरी मंडी के मालिक बन जाते हैं, आप उनसे थोड़ा हटा करें, क्योंकि मेरे भाई वो आपको सही अपडेट आपको नहीं देते। ये भी माशाल्लाह लाट खड़ी हुए, इनकी भी कीमत लेंगे और उसकी भी कीमत लेंगे, दोनों की कीमत लेंगे ना। इनकी क्या कीमत करते हैं, गब्बा ने खाली है इंशाल्लाह पूरी आपको। और इस जो में ना आपको मज़ा आएगा इंशाल्लाह, आपका दिल खुश होगा। बाकी भाई से मालूमात लेते हैं इनकी क्या मालूमात देते हैं। भैया कितनी भेड़ें हैं भैया? 5 भेड़ें भाई कहते हैं ये खड़ी है, 4 भेड़ें वो खड़ी हुई हैं। अच्छा, उनका भी अलग से रेट पूछेंगे और इनका भी अलग से पूछते हैं। अच्छा ये बताएं, और ये कितने सूबे में भेड़े हैं? पहले सूबे में गब्बन तैयार बता रहे हैं। आप इनका हमाना देखें, हमाना भी आपको दिखा रहा हूँ मेरे पे। साफ बात है, अगर सही तरह से वीडियो बना के आपको जानवर दिखाऊंगा ना, आपको सही तरह से आपको जानवर समझ आएगी, आप ख़रीदने के लिए आपके लिए अभी आसानी हो जाएगी। अच्छा, इनकी क्या डिमांड करें भैया? 28,000 के साथ। देखें गब्बन भेड़े अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने 28,000। ये मंडी की रूटीन होती है मेरे भाई, और हर जानवर एक रेट पे नहीं मिल सकता। ये देखें, इसका भी आपने हमाना देखना होगा, ये भी हमाना मेरे भी आपने देखना होगा। और अच्छा, ये कितना टाइम के बना है? 20 तो 25 दिन निकालेगी दांत। ये देखें अभी क्या मुँह से, और दांत भी चेक करें आपके सामने है मेरे भी। अगर गोट फार्मिंग करनी है, आप इसी तरह की भेड़ रखें, इतने पैसे के जानवर रखें, इनमें आपको फ़ायदा। बाकी ये भी 4 जानवर खड़े हैं और इनकी भी कीमत लेते हैं। और इन जानवरों की 4 की क्या कीमत करता है, और ये कितने सूबे में इंशाल्लाह। भैया इनकी क्या कीमत कर रहे हैं यार? इनकी क्या कीमत कर रहे हैं? 35,000 इनका भी बता रहा है। और ये भी माशाल्लाह भाई कहता है तैयार भेड़े आपके सामने हैं। और ये भी अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने। अगर ऐसी क्वालिटी चाहिए, ऐसी भी क्वालिटी अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए बेहतर है मेरे भी। और ये कितने सूबे में है यार? ये कितने सूबे में है? पहला सूबा है। और आपके सामने पहले सूबे में ये भेड़ें बता रहे, बिल्कुल तैयार ही बता रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। नंबर मेरे ऊपर मेंशन किए हुए हैं वीडियो में, आप इन नंबर पर कॉल व्हाट्सएप करके आप आके रब्ता करें। अच्छा मेरे भाई, एक ना आपको ना एक और आपको कक्के बिल्ली माशाल्लाह आपको भेड़ आपको दिखा रहा हूँ, जो अच्छी क्वालिटी के होते हैं। यही चाहता हूँ देखें, इसके अच्छा ब्रीडर था, आगे अच्छी नस्ल आई है। यही होता है मेरे भी, ब्रीडर अच्छा छोड़ना होता है, आगे चीज़ अच्छी आएगी। आप ऐसा करें, अगर आपके पास ज़मीन रकबा है, गोट फार्मिंग तैयार है, आपके पास जगह है, सारा कुछ है, आपके पास पूरा सेटअप है मेरे भी, आप भेड़े रखें। भेड़े में आप ऐसा करना, जो फीमेल होगी ना वो आप फार्मिंग में बढ़ाते जाएँ, जो मेल होगी ना वो आप हर साल कुर्बानी का सीज़न लगाते रहें। ये दोनों तरफ से माशाल्लाह कक्की भेड़ अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने आ रही है। और ये भी मैं आपको दूसरे से भी आपको ये दिखा दिया मेरे भाई आपके सामने। और इसकी भी भाई से रूटीन पूछते हैं, उनकी क्या रूटीन बताता है, क्या डिमांड करता है, और इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा मेरे भाई पूरी बात सुन के। भैया क्या कीमत करें इनकी? 55,000 इनकी कीमत कर रहे हैं आपके सामने। मुँह से क्या है?
मुँह से अभी नहीं, 2 दांत हो रही है मेरे भाई। तैयार है, और तैयार कितना टाइम की गबन है? 4 महीने 4 महीने की गबन है और मुंह से अभी नहीं, 2 दांत है। देखो यही होते हैं, नस्ल जो होती है ना मेरे भाई ऐसी होती है। क्वालिटी देखें, खूबसूरती देखें, अभी मुंह से नहीं 2 दांत हुई है। अच्छा ये कितने सुबह में है? ये ना पहला सुबह है। पहला सुबह फाइनल कितने के? पहला वजन चेक कर, वजन क्या वजन होगा इनका? 2 मन पे 80 किलो? 80 किलो नहीं है। और देखिए मेरे भाई ये डेरा गाजी खान की मंडी में माशाल्लाह खड़ी हुई है और आपके सामने वज़न के हिसाब से नहीं होता जानवर, और वज़न जो जानवर जो नस्ली होता है वो नस्ल के हिसाब से होता है। रेट भी इसमें मुनासिब हो जाएगा मेरे भाई। इनका वज़न कमो पेश मेरे भी मैं आपको बता दूँ, कमो पेश मेरे जो समझ में आता है ना 45-50 के जिनका वज़न होगा मेरे भाई। और आपके सामने अगर आपने रब्ता करना है इंशाल्लाह आप आएँ, रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको इज़्ज़त मिलेगी, इंशाल्लाह फ़ायदा मिलेगा मेरे भाई। बाकी धोखे फ्रॉड से बच्चे मेरे भाई, जो आपको 2 नंबर वीडियो बना के दिखाते हैं आपने उससे भी होशियार रहना। जो पूरी मंडी के मालिक बन जाते हैं, रेट आगे आदमी को छोड़ देते हैं, वो आपने पूरे जानवर को पकड़वा के आपको दिखाते रहते हैं इनका ये रेट है, इनका ये रेट है, इनका ये रेट है। यार भले मेरी बात सुनो भाईजान, पूरी मंडी का भी यार कोई मालिक हो सकता है, कभी भी नहीं हो सकता। बाकी ठीक है मेरे दोस्त, आप हमें देखिए इजाज़त। बाकी नेक्स्ट में इंशाल्लाह अपने भाई को बहुत ही जल्द मिलेंगे।